नमस्कार। पूरे राजस्थान में बारिश का भारी कहर जारी है। ऐसे में फलोदी जिले के लोडिया गांव में बारिश का कहर देखने को मिला। भारी बारिश में उठे बवंडर ने स्टेट हाईवे 61 जो कि फलोदी को जोधपुर से जोड़ता है उसे लोडिया गांव के टोल नाके के पास बाधित कर दिया। चित्रों में देख सकते हैं कि बड़े भारी भरकम पेड़ उस बवंडर के कारण ही सड़क पर गिरे और यातायात बाधित हो गया। ऐसे में लोडिया गांव की ग्राम पंचायत ने बागडोर अपने हाथ में ली और स्थानीय लोगों के सहयोग से ग्राम पंचायत ने उन पेड़ों को हटवाया और यातायात को सुचारू किया। ऐसे अपडेट के लिए प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब।